ये चेक करें भाइयों, इस भाई ने मुख्तलिफ तरह के ना हेलीकॉप्टर बनाए हैं, मिनी हेलीकॉप्टर। चेक करें, जो आग से चलते हैं, जो उनकी रनिंग वो आग से होती है। भाई मुझे तो सब में से ये पसंद आया, आपको कौन सा पसंद आया कमेंट्स में बताएं। चेक करें यार, भाई ने तो कमाल कर दिया। ये आग से चलते हैं, आग से इनका जो ना पहले जमाने की जो गाड़ियां होती थी, रेल गाड़ियां, वो भी आग से ही चलती थी, कोयले से। ये भी भाई ने वही सिस्टम लगाया है।